क्रिसमस आने के साथ ही इसकी धूम पूरी दुनिया में देखने को मिलती है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताएंगे जो सिर्फ क्रिसमस के महीने में लोगों को आसानी से देखने को मिलता है। बता दें कि क्रिसमस के मौसम में सिंदूरी लाल रंग के सुंदर पक्षी अक्सर दिख जाते हैं। दरअसल कार्डिनल्स या नॉर्दर्न कार्डिनल्स के नाम से जाने जाने वाले ये आकर्षक पक्षी नॉर्दर्न उत्तरी अमेरिका में खास तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन क्रिसमस के दिनों में ये ज्यादा दिखते हैं। इतना ही नहीं, क्रिसमस के महीने में ये गीत गाते हुए भी देखे जाते हैं, इसीलिए इन्हें क्रिसमस बर्ड के नाम से भी जाना जाता है।